जी अस्सलाम वालेकुम, हेलो खुशामदीद जी। वकास बिन रहमान। आज अल्हम्दुलिल्लाह मेरी बैकग्राउंड पे आप देख सकते हैं ऑन ग्राउंड ख्वाबों से हकीकत तक का सफ़र आज शुरू हो गया है। प्राइम टावर की अल्हम्दुलिल्लाह कंस्ट्रक्शन का आगाज़ ऑन ग्राउंड अर्थ ब्रेकिंग आज हो चुकी है। आप सबको, तमाम कस्टमर्स को, तमाम इन्वेस्टर्स और एंड यूज़र्स को वकास बिन रहमान और आसान होम की तरफ से बहुत मुबारकबाद, क्योंकि आपने हम पे ट्रस्ट किया और आपके ट्रस्ट को हम हकीकत का रूप देने जा रहे हैं। स्टूडियो 1, 2, 3 BHK अवेलेबल है जी प्राइम टावर में। अभी भी इस टाइम पे आप इन्वेस्ट करेंगे, बेहतरीन रिटर्न और इन्वेस्टमेंट भी कमाएंगे। और नो डाउट कि जी बहरिया टाउन लाहौर का फर्स्ट प्योर टॉलेस्ट रेजिडेंशियल टावर है। 30+ अम्यूनिटीज़ हम ऑफ़र कर रहे हैं। स्टेट ऑफ द आर्ट प्रोजेक्ट है। अभी इन्वेस्ट करें, चाहे मुझे कॉल करें, चाहे फैसल बाजवा को, चाहे फराज मजीद को, मगर बुकिंग ज़रूर करवाइए।